Welcome back everyone for the weekly webinar cum training session of Radhalakshmi Solutions Private Limited. On behalf of Radhalakshmi team, I Anaga welcome all the attendees here. So today, before starting the session, and just need to have an update that we are conducting the latest feature, that is e-invoicing Tally Prime. So before moving ahead to the main topic, let's take a small introduction of Radhalakshmi Solutions Private Limited. So we are into the various aspects, that is including sales, services, software solutions, implementations and developments. Our major focus is in Tally Prime, SAP Business One, Bitrix 24 CRM and Skill India. So we are providing the software solutions across all these platforms. So now our speakers are ready for this session. So Tejashree, are you here? Yes, ma'am. Okay, Mr. Tarun, are you here? Yes, ma'am. Okay. And the resource person, Mr. Bhagwati Dhandaria. Sir, are you here? Okay, so now I request Tejashree and Tarun to proceed with your presentation. Okay, ma'am. Okay, ma'am. So hello everyone, myself Tejashree. I'm here to present webinar on behalf of Radhalakshmi Solutions Private Limited. Here is our Radhalakshmi family welcomes to all of you. So today we are going to discuss about the very useful topic, that is e-invoicing in Tally Prime. So let's begin with the first slide. E-invoice in Tally Prime. E-invoice system allows the invoice registration portal, that is IRP, to electronically verify B2B invoices. Electronic invoicing or e-invoicing is the process of uploading all your B2B transactions, that is sales invoices, credit and debit notes made to companies, including exports, in the IRP, that is invoice registration portal, for authentication. For every invoice uploaded and after authentication, IRP issues a unique IRN number, that is invoice reference number. This IRN has to be converted into QR code along with the other invoice information and printed on the face of the invoice for it to be considered as valid. So e-invoicing system allow karta hai aapke IRP portal ko electronically B2B invoices ko verify karne ke liye. E-invoicing ek process hai jo aapke B2B transactions, that is jaise ki sales invoices, credit note, debit note, including exports invoices, आपके IRP पोर्टल पे अपलोड करने के लिए फॉर ऑथेंटिकेशन. एवरी इनवॉइस आप अपलोड करते हो, उसके बाद में एक IRP पोर्टल से आपको IRN नंबर, जैसे कि इनवॉइस रेफरेंस नंबर जनरेट होता है, उसके साथ साथ QR कोड और QR कोड के साथ वो इनवॉइसेस प्रिंट होता है जिसमें आपकी सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है. नेक्स्ट स्लाइड इज how to generate e-invoice in Tally Prime. Generating e-invoicing with Tally Prime is extremely simple. With one-time setup, you can generate and print e-invoices within seconds. You wouldn't need to change the way your work as well at all. That Tally Prime adapts to your working style and gives you flexibility to generate reports in your way in just three steps. First step is enable record and third step is print. So Tally Prime में आपको invoice generate करने के लिए बहुत simple process दी गई है. आपको one time setup करना होता है Tally Prime में invoice generate करने के लिए. आप easily invoicing की print और reports भी generate कर सकते हो. जैसे आप normally sales bill बनाते हो, वैसे ही आपको invoice भी बनाना है और within three step में आप invoicing generate कर सकते हो. आपको पहले enable करना है, देन आपका वाउचर रिकॉर्ड करना है और इजीली आप उसको प्रिंट कर सकते हो. नेक्स्ट स्लाइड, हाउ टू जनरेट ई इनवॉइस इन Tally Prime. अनेबल ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल टू येस. मेक ई वे बिल ऑल्सो टू येस इफ एप्लीकेबल. रिकॉर्ड वाउचर एंट्री लाइक यू यूजली डू इन Tally Prime. ऑल रिलेवेंट इंफॉर्मेशन एज सून एज यू एक्सेप्ट द स्क्रीन you will be intimated that with message asking if you want to generate invoice.
सो टैली प्राइम में आपको ई इनवॉइस जनरेट करने के लिए एक ऑप्शन दिया गया है जिसको आपको बस येस करना है F11 में, और आपको वाउचर एंट्री रिकॉर्ड करनी है जैसे आप डे टू डे रिकॉर्ड करते हो, और सेव करते टाइम आपको एक ऑप्शन पूछेगा API लॉगिन का, तो API लॉगिन करके आप इजीली आपका ई इनवॉइस जनरेट कर सकते हो. सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड. थैंक यू एवरीवन. इट्स ओवर टू यू मिस्टर तरुण फॉर लाइव डेमोन्स्ट्रेशन. Yes, sure. My screen is visible. Yeah, it's visible, Tarun. Yes, sir. Yes. Good evening, everyone. My name is Tarun, and आज मैं आपको e-invoice का जो processing है Tally Prime में, तो वो पूरा complete process मैं आपको बताने वाला हूँ. तो उसको स्टार्ट करने से पहले मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा आपको कि ई इनवॉइसिंग अभी रिसेंटली जो एप्लीकेबल हुआ है, जिनकी टर्नओवर 5 करोड़ से अबोव हुई है अगस्त, तो लास्ट ईयर का जो टर्नओवर है आपका अगर वो 5 करोड़ से अबोव है तो उनके लिए मैंडेटरी हो गया है 1st of August 2023 से कि उनको ई इनवॉइस बनाना पड़ेगा. और किन ट्रांजेक्शन्स पे बनाना पड़ेगा मैं आपको जस्ट वो भी बता देता हूँ. तो सबसे पहले जितना भी ई इनवॉइसिंग जो भी आप बनाएंगे वो आपके B2B ट्रांजेक्शन्स पे बनेगा, B2G ट्रांजेक्शन्स पे बनेगा. B2G का मतलब है बिजनेस टू गवर्नमेंट. अगर गवर्नमेंट एंटिटी है तो उसको अगर आप कोई सर्विस या आप कोई आइटम अगर सेल कर रहे हैं तो उस पर भी आपका ई इनवॉइस बनेगा. सेकेंड है आपका एक्सपोर्ट के, अगर कोई भी इनवॉइसेस होंगे आपके तो उस पर भी आपको ई इनवॉइस बनाना एप्लीकेबल है. थर्ड आता है आपका रिवर्स चार्ज का, अगर कोई है जैसे आउटवर्ड सप्लाई फॉर रिवर्स चार्ज, जैसे आपका RCM हो जाता है जिसमें जैसे सर्विसेज है आपकी, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर आएगी आपकी रिवर्स चार्ज में. फोर्थ है आपका क्रेडिट नोट. क्रेडिट नोट में भी आपको ई इनवॉइस मैंडेटरी है अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन को बना रहे हैं. जैसे सेल आपने किया, सेल्स के अगेंस्ट में जो भी क्रेडिट आता है, रिवर्ट हो गया आपका, सेल रिटर्न हो गया, तो वो क्रेडिट नोट की जब एंट्री करेंगे आप तो उसके साथ भी आपको इनवॉइस बनाना है. फिफ्थ पॉइंट है आपका डेबिट नोट. डेबिट नोट में क्या होता है, जैसे कि डेबिट नोट का एक ही स्पेशल केस है जिसमें आपने सेल्स पहले से ही अगर किया हुआ है, इसमें लिखा हुआ भी है ओनली इन केस ऑफ सेल्स प्राइस एस्केलेशन, मतलब कि सेल्स की जो वैल्यू है अगर वो पहले की इनवॉइस में कम गई हुई है और उसको अगर आपको इंक्रीज करना है तो उसके लिए हम पार्टी को डेबिट नोट बना करके देते हैं रेस्ट अमाउंट का, जितना भी डिफरेंस होता है, तो उस केस में भी हमारा इनवॉइस जनरेट किया जाएगा. अब टैली में जनरेट करते टाइम पे कुछ चीज़ें हैं जो जिसका ध्यान हमें रखना होता है. तो सबसे पहला जो है वो है आपका वाउचर नंबर. वाउचर नंबर, इस वाउचर नंबर में कुछ रेस्ट्रिक्शंस होती हैं जैसे कि जो आपको ध्यान में रखनी होंगी. तो यहाँ पर यही बताया हुआ है कि एक वाउचर नंबर जो है वो कभी भी एम्प्टी नहीं होना चाहिए, ब्लैंक नहीं हो सकता. अगर आपका वाउचर नंबर, अगर आपने कुछ भी नहीं डाला है एंट्री में तो आपका वाउचर कैंसिल हो जाएगा, इनवॉइस जनरेट नहीं करने देगा. सेकेंड है आपका जो वाउचर नंबर की जितने कैरेक्टर्स हैं वो अप टू 16 कैरेक्टर्स हो सकते हैं, 16 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए. थर्ड है आपका कोई भी स्पेस उसमें नहीं होना चाहिए, जो भी आपका वाउचर नंबर होगा इनवॉइस नंबर उसमें. फोर्थ आता है आपका इसके अंदर जितने भी फॉरवर्ड स्लैश होंगे आपके वो ही अलाउड हो सकते हैं, जैसे कि आपने अपनी कंपनी का शॉर्ट नेम डाला उसके बाद स्लैश फॉरवर्ड स्लैश लगा के अपने आपका नंबर आ गया 1 2 3 ऐसे करके उसके बाद स्लैश 2324 जो भी ईयर रहेगा या जो भी सीक्वेंस आपने बना रखा है, तो इसमें फॉरवर्ड स्लैश अलाउड होता है, बैकवर्ड स्लैश अलाउड नहीं होता है. बैकवर्ड स्लैश अगर आपने लगा रखा होगा तो वो बिल आपका रिजेक्ट हो जाएगा. एंड यहाँ पे फर्स्ट कैरेक्टर जो है वो जीरो से स्टार्ट नहीं होना चाहिए, अदरवाइज अगर आपने 0102 ऐसे करके अगर नंबरिंग रखी है तो भी आपके वाउचर्स रिजेक्ट हो जाएंगे. क्यों? क्योंकि ये कुछ एक्सेप्शंस है जो ई इनवॉइस पोर्टल एक्सेप्ट नहीं करता है. ऐसे ही अगर आपने फॉरवर्ड स्लैश स्टार्टिंग में ही लगा रखा है वाउचर नंबरिंग में तो वो उसको भी रिजेक्ट कर देगा. तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी होंगी वाउचर नंबरिंग में. उसके बाद यहाँ पर जैसे फर्स्ट जो है मैं एंट्री आपको दिखा रहा हूँ ये आइटम इनवॉइस मोड में है,
तो इसके अंदर चेकलिस्ट जो रहेगा आपका एक ई इनवॉइस बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें मैंडेटरी होंगी, तो मैं जस्ट आपको वो बता देता हूँ वन बाय वन। तो उसमें जैसे सबसे पहला हम बात करें पार्टी के लेजर की, तो पार्टी के लेजर के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन है जो रिक्वायर्ड है, जो होनी ही चाहिए। अब जैसे कि यहाँ पे एड्रेस जो है आपका, ये एड्रेस आपका यहाँ पर डाला हुआ होना चाहिए, स्टेट कंट्री पिन कोड ये तीनों चीज़ें होनी चाहिए यहाँ पे। इसके बाद जीएसटी नंबर आता है, रजिस्ट्रेशन टाइप और जीएसटी नंबर ये भी होना चाहिए, ये मैंडेटरी है। इसके बाद प्लेस ऑफ सप्लाई का भी आपको ध्यान में रखना है। प्लेस ऑफ सप्लाई का मतलब है जो भी गुड्स या सर्विस आप दे रहे हैं तो वो उसका प्लेस क्या है। अगर आइटम है तो आइटम का भी एक प्लेस होगा ना, शिपमेंट प्लेस, तो वो आपका एज अ प्लेस ऑफ सप्लाई यहाँ पर आपको मेंशन करना होता है। फिर इसके बाद यहाँ पर सेल्स का लेजर आ जाएगा आपका, उसके बाद नेम ऑफ आइटम के नीचे आपने आइटम ले लिया। आइटम में अगर सपोज करिए जैसे आइटम में जितना आपने टैक्स रेट डाल रखा है तो वो टैक्स रेट आपको स्पेसिफाई करना है, एचएसएन कोड भी आपको स्पेसिफाई करना है। अगर आपने एचएसएन कोड डाला हुआ नहीं होगा, वो एंट्री को अगर आप विदाउट एचएसएन कोड कंटिन्यू करेंगे तो भी बिल आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये माइनर पॉइंट्स जो है ये आपको ध्यान में रखने हैं। अब मैंने आइटम डाला, आइटम की वैल्यू क्वांटिटी रेट यहाँ पर आ गया है। अब 4.0 के अंदर ये जो स्क्रीन खुलती है यहाँ पर आपको एक कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है, जैसे कि जीएसटी रेट डिटेल्स, इसमें आपको एज पर मास्टर लेना है। एज पर मास्टर लेने के बाद ये पूछेगा आपसे सोर्स ऑफ डिटेल्स। सोर्स ऑफ डिटेल्स में आपको ये स्पेसिफाई करना है कि जो भी आपने टैक्स रेट डाल रखा है तो वो आप कहाँ से पिक कराना चाहते हैं। अभी तो मैंने आइटम में डाल रखा है इसलिए आइटम का ऑप्शन यहाँ पर दे रहा है। अगर मैंने सेल्स के लेजर के अंदर भी अगर डाला हुआ होता तो वो मुझे यहाँ पे उसका ऑप्शन भी आ जाता। तो ये अपना चॉइस है कि हम कहाँ से टैक्स रेट दिखाना चाहते हैं। अगर अलग अलग प्लेसेस पे अलग अलग टैक्स रेट डाल रखे हैं तो उसके केस में भी हम इस प्लेस पे स्पेसिफाई कर सकते हैं कि हमें क्या टैक्स रेट लगाना है। इसके बाद सेम यही चीज़ एचएसएन में भी आती है, इसमें भी आपको एज पर मास्टर लेना है, मास्टर ऑफ द कंपनी। उसके बाद सोर्स आता है, सोर्स में आप यहाँ ले लेंगे जो भी टैक्स रेट के साथ साथ आपने एचएसएन कोड डाला है आइटम में, तो वो एचएसएन कोड आपको यहाँ पर सोर्स में दिख जाएगा, तो वो आप यहाँ इस पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद टाइप ऑफ सप्लाई, टाइप ऑफ सप्लाई में अगर आपका जो आइटम है, अब आइटम के केस में तो आप यहाँ पर गुड्स लेंगे, और अगर सर्विस होता है तो सर्विस के केस में यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है सर्विस सेलेक्ट करने का। तो अभी मैं यहाँ पर आइटम ले लेता हूँ क्योंकि मैंने आइटम ले रखा है। इसके बाद यहाँ पे कमीशन हमने लगा रखा है, इस पर ये अमाउंट आ गई है 14,200 रुपये। अब इतना करने के बाद आप एक बार अगर टैक्स एनालिसिस भी देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं ऑल्ट ए ऑल्ट एफ वन करके। टैक्स एनालिसिस में यहाँ पर आ रहा है सोर्स ऑफ जीएसटी जो हमने स्पेसिफाई किया है, सोर्स ऑफ एचएसएन जो हमने स्पेसिफाई किया है, और यहाँ पर हमें एचएसएन कोड टैक्स रेट ये दोनों चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो आईजीएसटी कैलकुलेट हो रहा है प्रॉपर। इसके बाद हम बैक आते हैं, यहाँ लास्ट में नीचे आएंगे प्रोवाइड जीएसटी ऑब्लिक ई वेबल ऑब्लिक ई इनवॉइस डिटेल। इसको जब हम यस करेंगे तो उसके बाद ये स्क्रीन खुलेगी। अगर आपको ई वेबल भी साथ के साथ ही बनाना है तो बना सकते हैं दोनों चीज़, ई वेबल और ई इनवॉइस। इसके लिए कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ई वे बिल में सब टाइप और डॉक्यूमेंट टाइप, सब टाइप को अगर आपका विद इन कंट्री ही माल जा रहा है तो आप यहाँ पर सप्लाई ले लेंगे सब टाइप में। डॉक्यूमेंट टाइप में टैक्स इनवॉइस आ जाएगा आपका, कंसाइनर और कंसाइनी का एड्रेस, उसके बाद पिन कोड, प्लेस और एक्चुअल स्टेट ये होना चाहिए इसमें। ये करने के बाद ये पिन टू पिन डिस्टेंस डिस्टेंस जो होगा आपका, ये आपको ई वे बिल पोर्टल से चेक करके फिर यहाँ पर मेंशन करना है पिन टू पिन डिस्टेंस एज पर पोर्टल में। ये करने के बाद ट्रांसपोर्टर आईडी और व्हीकल नंबर, इन दोनों में से कोई एक चीज़ आपको डालनी पड़ेगी। अगर आप ट्रांसपोर्टर आईडी डाल रहे हैं, आपके पास व्हीकल नंबर नहीं है, सपोज करिए आपने सिर्फ ट्रांसपोर्टर आईडी डाला, तो आप ट्रांसपोर्टर नेम में ट्रांसपोर्टर का नेम सेलेक्ट करेंगे, ट्रांसपोर्टर आईडी में ट्रांसपोर्टर आईडी डाल देंगे और मोड को नॉट एप्लीकेबल कर देंगे। और अगर सेकंड सिनेरियो ये भी होता है कि अगर सपोज करिए आपके पास ट्रांसपोर्टर आईडी नहीं है, आपके पास व्हीकल नंबर ही आपको डालना है, तो आप ट्रांसपोर्टर नेम में नन रखेंगे, ट्रांसपोर्टर आईडी में ब्लैंक रहेगा, कुछ भी नहीं डालना है, और मोड में रोड सेलेक्ट करेंगे और व्हीकल नंबर डाल देंगे।
तो दोनों में से कोई एक चीज डालना मैंडेटरी है तभी आपका ई बिल बनेगा, अदरवाइज वो रिजेक्ट हो जाएगा। इसके बाद ये व्हीकल टाइप आता है, व्हीकल टाइप को रेगुलर ले लेंगे। ये लेने के बाद ये स्क्रीन खुलेगी आपके पास, और इसमें एक चीज का और ध्यान में देना है आपको, जैसे कि डिस्पैच फ्रॉम का जो प्लेस होता है जिसमें एड्रेस आता है आपका डिस्पैच वाला, तो जो एड्रेस आपने यहाँ पर डाला है वही सेम एड्रेस आपका यहाँ पर अपडेटेड होना चाहिए। यहाँ पर अगर मैं F12 करूँ तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है प्रोवाइड डिस्पैच फ्रॉम डिटेल का, इसको मैं यस करता हूँ तो वही सेम एड्रेस आपका यहाँ पर होना चाहिए डिस्पैच फ्रॉम। ये अपना होता है अपनी लोकेशन जहाँ से माल आपका लोड हो करके सामने वाले के लिए जो भी कंसाइनी होगा तो वहाँ के लिए शिपमेंट होगी जिसकी, तो ये प्लेस अपना रहेगा अपने गोडाउन का अपने प्लेस का। तो डिस्पैच फ्रॉम यहाँ आ जाएगा, उसके बाद स्टेट और पिन कोड और प्लेस, ये तीनों चीज़ें भी यहाँ पर आ जाती हैं। और ई इनवॉइस बनाने के लिए आपको बिल टू प्लेस और शिप टू प्लेस ये डालना ज़रूरी है। बिल टू प्लेस का मतलब जो पार्टी है आपकी वो जहाँ की पार्टी भी है, या तो आप उसका स्टेट का नाम डाल सकते हैं, अगर स्टेट का नाम नहीं भी डालते हैं तो उनका जो एक्चुअल प्लेस है तो वो प्लेस का नाम भी आप डाल सकते हैं यहाँ पे। तो बिल टू प्लेस और शिप टू प्लेस, शिप टू प्लेस में आपका शिपिंग आ जाएगा तो जस्ट वो प्लेस आपको डाल देना है। इसके बाद आप एंटर एंटर करके एंट्री को एक्सेप्ट करेंगे तो लास्ट में पूछेगा आपको डू यू वॉन्ट टू सेंड वाउचर डिटेल्स फॉर ई इनवॉइस एंड ई वे बिल जनरेशन। अगर मैं इसको यस करता हूँ तो यस करने के बाद ये मुझसे एपीआई का यूजर नेम और पासवर्ड पूछेगा, तो जो एपीआई का यूजर नेम पासवर्ड आपके आपने बना रखा होगा वही आपको यहाँ डालना है। तो उसके बाद ये आपका वाउचर जनरेट हो जाएगा, इसका ई इनवॉइस और ई वे बिल भी बन जाएगा। ये तो था आइटम का। अब आइटम के अलावा अगर हम सर्विसेज में जाएं तो सर्विसेज के केस में ई इनवॉइस कैसे बनाना है और उसमें मोस्टली यूजर्स क्या मिस्टेक करते हैं मैं आपको वो बता देता हूँ। पार्टी का लेदर तो ऑलमोस्ट वही सेम चीज रहेंगी जिसमें एड्रेस स्टेट कंट्री पिन कोड जीएसटी नंबर ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, ये मैंडेटरी है। इसके बाद अभी ये जो मोड ओपन हो रखा है ये मोड है आपका सर्विस यानी कि सर्विसेज के लिए होता है, ये बेसिकली अकाउंटिंग इनवॉइस मोड। अगर मैं इसको चेंज करता हूँ चेंज मोड में जाके कंट्रोल एच इसका शॉर्टकट की है, अगर इसको मैं आइटम में करता हूँ तो काफ़ी यूजर्स क्या करते हैं कि यहाँ पर ही आइटम मोड में ही कर देते हैं एंट्री, तो उसकी मैं मिस्टेक आपको बता देता हूँ कि मिस्टेक होती क्या है। अभी मैंने यहाँ पर सेल्स लेजर में सेल का लेजर ले लिया, नेम ऑफ आइटम के नीचे जो हमने कार्गो सर्विसेज का जो लेजर बना रखा है तो मोस्टली यूजर्स क्या करते हैं यहाँ पे ही एज अ आइटम वो बना देते हैं। एज अ आइटम बनाने के बाद यहाँ पर सपोज करिए उन्होंने यूनिट्स उन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया, हमने यहाँ पर ये एप्लीकेबल रखा जीएसटी को और एचएसएन यहाँ पर उन्होंने डाल दिया जो भी रहेगा, वैसे तो यहाँ पर सर्विसेज का डालना चाहिए, अगर सर्विसेज का भी डालते हैं जैसे मैंने यहाँ पर डाल दिया और टैक्स रेट मैं यहाँ पर स्पेसिफाई कर देता हूँ 18 और एंटर एंटर करके इसको एक्सेप्ट कर देते हैं। अभी ठीक है मैं इसकी अमाउंट भी सपोज करिए स्पेसिफाई कर देता हूँ और ये नीचे वाला लेजर मैं अगर यहाँ से हटा दूँ, ये मैंने हटा दिया, तो ये क्या होता है इसमें आपने एंटर किया एंटर एंटर करके सेव कर दिया वाउचर। अब वाउचर करने के बाद ये बिल रिजेक्ट हो जाएगा आपका, और ये इसके रिजेक्ट होने के काफ़ी सारे रीजंस है और क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है इसमें वो देखिए। जैसे ये आइटम है आपका, अगर एज अ आइटम भी अगर आप ट्रीट कर रहे हैं जैसे लोडिंग चार्जेस होता है या पैकेजिंग चार्जेस होता है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको हमें स्पेसिफाई करना होता है कि वो प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग हमने सर्विस चार्ज किया है, तो उसके केस में आप ऐसा बना सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने एचएसएन कोड डाला वो भी ठीक है एचएसएन कोड, बट ये होगा आपका सर्विस वाला जो सर्विस के लिए एसएससी कोड होता है सर्विस अकाउंटिंग कोड, वो डालने के बाद आपने टैक्स रेट डाला वो भी ठीक है, लेकिन जो टाइप ऑफ सप्लाई है उसको आपको एज अ सर्विस दिखाना पड़ेगा। ये एज अ सर्विस दिखा के फिर इसको आप अमाउंट डाल दिया आपने, अमाउंट डालने के बाद ये स्क्रीन जो खुलेगी आपकी ये भी ऑलमोस्ट सेम है, बट इसमें एक चीज आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर टाइप ऑफ सप्लाई पूछेगा आपको तो इसमें आपको सर्विस लेना है।
सर्विस लेंगे आप और टैक्स एनालिसिस भी एक बार देख लेते हैं, टैक्स एनालिसिस बिल्कुल करेक्ट आ रहा है तो इसके अकॉर्डिंग भी हम बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे प्रोवाइड जीएसटी इनवॉइस डिटेल को मैं यस करता हूँ। यस करने के बाद बिल टू प्लेस और शिप टू प्लेस डाला मैंने, फिर उसके बाद एंट्री को मैं एक्सेप्ट कर देता हूँ। तो ये एंट्री भी आपकी अगर इसका इनवॉइस बनाएंगे तो बन जाएगा। मैं आपको इसमें दिखाता हूँ, इनवॉइस की रिपोर्ट पे जाएंगे। अभी तो ये पेंडिंग में आ रहा है। अभी सपोज करिए मैं इसमें वैसे ही अगर मैं मिस्टेक करके कंटिन्यू कर दूं तो ये बिल मेरा रिजेक्ट हो जाएगा। जैसे आइटम में तो हमने डाल दिया टाइप ऑफ सप्लाई, अगर मैं यहाँ पर इसको गुड्स ही रखता हूँ तो ये बिल अपना रिजेक्ट हो जाएगा। देखिए ये देखिए इसमें लिखा आ जाता है मैंडेटरी इन्फॉर्मेशन फॉर ई इनवॉइस ईवे बिल इज नॉट स्पेसिफाइड और इनवैलिड। तो ये देखने के लिए इसमें लिखा हुआ है टू अपडेट द रिलेवेंट डिटेल्स प्रेस ऑल्ट जी और गो टू ई इनवॉइस अनसर्टेन ट्रांजेक्शंस करेक्शन नीडेड। तो अब ये बिल अपना रिजेक्ट हो जाएगा और रिजेक्ट इसीलिए होगा क्योंकि हमने टाइप ऑफ सप्लाई गलत रखा है, राइट। तो वो अपनी एंट्री यहाँ पर आ जाएगी और इसमें अगर आप एक्सेप्शन देखेंगे तो एक्सेप्शन में यहाँ लिखा हुआ होगा जो रीज़न है। एक तो ये ट्रांसपोर्टर आईडी के लिए बोल रहा है कि ट्रांसपोर्टर आईडी, क्योंकि हमने टाइप ऑफ सप्लाई को गुड्स रखा है इसीलिए ये ईवे बिल पर्पस से देख रहा है और बोल रहा है कि ट्रांसपोर्टर आईडी आपने डाला हुआ नहीं है, राइट। तो एक ये हो गया अपना। तो इस एंट्री को फिलहाल मैं करेक्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए पहले यहाँ पर प्रोवाइड जीएसटी ऑब्लिक ईवे बिल ऑब्लिक इनवॉइस डिटेल ऐसा ऑप्शन नहीं था, पहले यहाँ पर सिर्फ प्रोवाइड इनवॉइस डिटेल का ऑप्शन था। इसको देखिए हम चेंज अगर कर देते हैं तो यही आ जाएगा प्रोवाइड इनवॉइस डिटेल्स नीचे। तो ये माइनर सी चीज़ है जिसको आपको ध्यान में रखना है। और जैसे जीएसटी पोर्टल पे आपको अगर सर्विसेज देखना है कि सर्विसेज का क्या कोड है तो वो देखते हुए ही आपको यहाँ पर डालना है। अगर आपका HSN कोड या सर्विस अकाउंटिंग कोड अगर गलत होता है तो उस केस में फिर बिल आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर जाकर जैसे जीएसटी पोर्टल में गए, सर्विसेज में गए, फिर वहाँ पर यूजर सर्विसेज में जाना है आपको और यहाँ डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना है। और सर्विस के लिए आप सर्विस पे क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर आपको जैसे कैरेज या सपोज करिए आप फ्रेट चार्जेस का देख लेते हैं। तो ये फ्रेट चार्जेस से रिलेटेड जितने भी HSN कोड होंगे तो वो HSN कोड आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जैसे 9966020 9968013। तो ये HSN कोड सर्विस का जो कोड होता है सर्विस अकाउंटिंग कोड, वो देख करके फिर आपको वो इसके अंदर मेंशन करना होगा। अगर सपोज करिए आपने वो नहीं डाला और यहाँ पर अगर आपने आइटम का डाल दिया और टाइप ऑफ सप्लाई में अगर आपने सर्विस ले रखा है तो वो भी रिजेक्ट हो जाएगा। तो दोनों एक दूसरे के कोऑर्डिनेट है, जब तक इसमें कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तो बिल आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये सर्विसेज के केस में जो एंट्री जो होगी अपनी, ये तो मैंने आइटम मोड में करके दिखाया है, जो एक्चुअल एंट्री जो होती है अपनी वो इसमें होगी। देखिए मैं इस एंट्री को डिलीट कर देता हूँ और फ्रेश एंट्री करके दिखाता हूँ आपको। वाउचर्स में गए, एफेट जब आप करेंगे एंट्री के लिए, मैं यहाँ नंबर डाला, नंबर डालने के बाद मैं इसको चेंज कर लेता हूँ। चेंज मोड में जाएंगे और इसको अकाउंटिंग एंट्री में करेंगे, अकाउंटिंग इनवॉइस मोड में। पार्टी का नाम मैंने सेलेक्ट करा। ये करने के बाद प्लेस ऑफ सप्लाई भी, इसमें भी सर्विसेज है तो उसमें भी प्लेस ऑफ सप्लाई डालना ही होता है, राइट। इसके बाद यहाँ पर अपना जो लेदर रहेगा तो वो मैंने कार्गो के नाम से बना रखा तो मैं वो ले लूँगा। यहाँ पर उसका अमाउंट आ जाएगा, 1 लाख डाल दे रहा हूँ फिलहाल। ये हमने एज पर मास्टर इसमें भी सेलेक्ट करना है आपको दोनों में, टैक्स रेट के लिए भी HSN कोड के लिए भी। इसके बाद टाइप ऑफ सप्लाई जो रहेगा ये सर्विस आएगा, अगर इनकेस अगर गुड्स आता है यहाँ पे तो आपको सर्विसेज सेलेक्ट करना। वो करने के बाद यहाँ पर जो जीएसटी लगेगा आपका वो लगा लेंगे आप। फिर यहाँ नीचे अपना बिल टू प्लेस शिप टू प्लेस मेंशन करके और एंट्री को एक्सेप्ट कर देंगे तो ये डायरेक्टली वाउचर आपका चला जाएगा, राइट।
और ईवे बिल के केस में मैं आपको एक चीज बताऊं कि इसमें अभी सपोज करिए ये आपका बिल है 1,54,200 का। अब इसमें अगर आप ईवे बिल नहीं बनाना चाहते, सिर्फ आपको उस पर्टिकुलर टाइम के लिए ई इनवॉइस ही बनाना है, तो इसके लिए F12 के अंदर एक ऑप्शन दिया हुआ है। आप इसमें जाएंगे, यहाँ पर सेंड ई वे बिल डिटेल्स विद ई इनवॉइस वाला एक ऑप्शन है, इसको अगर आप नो कर लेते हैं तो इसके इससे क्या होगा कि सिर्फ ई इनवॉइस ही जनरेट होगा, आपका ई वे बिल जनरेट नहीं होगा, राइट। तो ये दो ऑप्शंस हैं, दोनों ऑप्शंस को आप बंद कर लेंगे इस पर्टिकुलर बिल के लिए। ये करने के बाद जब आपका ई इनवॉइस बन जाए तो वो बनाने के बाद आप बाद में इसको इनेबल कर सकते हैं, क्योंकि ये ऑलमोस्ट सभी एंट्रीज के लिए होता है, इसलिए एंट्री लेवल पे है, एंट्री लेवल की कॉन्फ़िगरेशन है, जिससे कि आपका फिर बाकी वाउचर्स का साथ में ईवेबल और इनवॉइस दोनों चीज़ें जनरेट होंगी। तो ये था आपका आज का सेशन, एंड थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। Okay. Thank you, Tejasri and Tarun, for your presentation. So now it's a time for overview. So Bhagwati sir, you are you there? Yes, I am available. Yes. Yeah. So thank you, Anga and team. So as you know, myself is Bhagwati Dhandaria. So today's session is e-invoicing. So as per the government norms, of course, सबको पता है कि 5 लाख 5 करोड़ के ऊपर के जितने भी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, जो भी बिजनेस बस 5 करोड़ के ऊपर कंपनियां हैं, उनके लिए e-invoicing मैंडेटरी है। e-invoicing मैंडेटरी है और इसको ईज कैसे किया जा सकता है विदाउट चेंज एनी ऑफ द इंटरनल प्रोसेस ऑफ द कंपनी। एग्जाम्पल, आज जो अकाउंटेंट काम कर रहा है वो सेम अकाउंटेंट आगे भी उसी इनवाइजिंग भी आ गया है आपकी कंपनी में, तो भी वो सेम अकाउंटेंट इजी गोइंग इसको इनवाइजिंग जनरेट कर सके। आपको इसके लिए कोई एडिशनल कॉस्ट नहीं देना पड़े, आपको कोई एडिशनल सॉफ्टवेयर नहीं लेना पड़े, आपके लोगों को स्पेशल कोई ट्रेनिंग नहीं करनी पड़े और आपका बिजनेस कहीं भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए, एज यूजल चलना चाहिए। पूरे इंडिया में टैली एक ऐसा प्रोडक्ट है जो ये सभी चीजों को एक सिंगल वन स्टॉप से, एक सिंगल वन अम्ब्रेला के नीचे आपकी टैली को सिंपली अपडेट करना प्राइम रिलीज फोन में और इनवाइजिंग चालू। सिंपली जो आपको, जैसा कि आज हमारी टीम ने आपको एक्सप्लेन किया, सिंपल लॉगिन करना है, ऑटोमेटिक सिंक हो जाएगा, सभी रिपोर्ट्स आपको मिल जाएगी, कौन से इनवाइजिंग अपलोड, बल्क अपलोड करना है, सिंगल अपलोड करना है, सेम टाइम में अपलोड करना है, IRN इमीडिएट जेनरेट करना है, एंड ऑफ द डे करना है, एवरीथिंग इज पॉसिबल इन द टैली एंड विद द रिपोर्ट्स। सो आपका काम आसान हो जाता है और आप अपने बिजनेस पर जैसा फोकस कर रहे हैं आप अपने हिसाब से फोकस कर पाते हैं विदाउट एनी डिस्ट्रेक्शन ऑफ द इनवाइजिंग। सो ये हमारा आइडिया है और हम टाइम टू टाइम ये जो सेशंस कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि आपकी आपके बिजनेसेस में हम आपको हेल्प कर सकें जहाँ पर आपका काम डिस्ट्रैक्ट नहीं हो। सॉफ्टवेयर का यूटिलाइजेशन, सॉफ्टवेयर से आपकी कंपनी का ग्रोथ और आपके लोगों की एक्सपर्टीज और एफिशिएंसी बढ़नी चाहिए, इस चीज के लिए राजलक्ष्मी सॉल्यूशन हमेशा आपके साथ काम करते हैं, जिसके लिए आप हमारे डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट मैनेजर और जो नंबर हमारे चैटबोर्ड में डाले हुए हैं या सोशल मीडिया में ऑलरेडी पब्लिश हैं, आप उस पर कॉल करके हमारी कंपनी से सपोर्ट ले सकते हैं और हमारा चैनल यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं जो हमारे चैटबोर्ड में भी डाला है, आप विजिट कर लीजिए, जिससे आपको जितने भी हमारे सेशन जो हम लोग कर रहे हैं एवरी सैटरडे 4 o'clock, वो सभी सेशन हम अपकमिंग 2-3 डेज में अपलोड करते हैं, उस सेशन को आप कभी भी इन फ्यूचर आप यूटिलाइज कर सकते हैं अपने लर्निंग प्रोसेस के लिए और अपने बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए, अपने प्रोसेस एंड सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए, और आप अपना बिजनेस स्मूथ चला सकते हैं। यू कैन फोकस ऑन योर बिजनेस, नॉट फोकस ऑन द सॉफ्टवेयर। सो दिस इज आइडिया ऑफ दिस ऑल द सेशंस एंड दिस टुडे प्रोग्राम्स। अब मैं आपको एक बहुत इम्पॉर्टेंट न्यूज दूंगा जो कि आपके बिजनेस को काफी इम्पैक्ट करता है और आपके प्रॉफिट, आपका एक बेनिफिट्स, बड़ा बेनिफिट्स ना आप कर पाते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, टैली एक ऐसी कंपनी है जो हर बार हर साल प्राइजिंग निभाती है। नॉट मोस्ट ऑफ द कंपनी आर
इंक्रीजिंग द प्राइस 1 or 2 years 3 years, दुनिया में सबके प्राइस बढ़ते हैं लेकिन टैली के प्राइस नहीं बढ़ते हैं। टैली में लास्ट 12 ईयर्स में फर्स्ट टाइम अभी प्राइसिंग में इंक्रीमेंट लाए हैं, जो प्राइसिंग 25% हाइक होंगे, मैक्स टू मैक्स प्रोडक्ट पर हाइक हो जाएंगे, 2-3 ईयर्स के यूज है जिस पर छोड़ के आपको प्राइस हाइक हो रहा है हमारे बाई 10th of February। आपको अगर कोई टैली परचेज करनी है या आपको अपना TSS करवाना है या आपको कोई अपग्रेड करने हैं या आपका सिंगल यूजर टैली चल रहा है और आप प्लान कर रहे हैं कि आगे आने वाले समय में मैं उसको मल्टी यूजर करूंगा, या आपके रेफरेंस में, आपके फ्रेंड में, आपके कोई रिलेटिव्स में कोई प्लान करने का, टैली यूज करने का, परचेज करने का, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज कोऑर्डिनेट विद देम, प्लीज अपडेट देम कि 9 तारीख तक अगर वो अपना प्रोडक्ट परचेज कर लेते हैं और एक्टिवेट कर लेते हैं, नॉट परचेज ओनली एक्टिवेट भी होना चाहिए, सो दे विल गेट द बेनिफिट्स। यू चाहे वो कभी से भी करें, दैट्स नॉट एनी कंसर्न, परचेज करके एक्टिवेट करना ज्यादा मैंडेटरी है, जहां 25% का बेनिफिट ले सकते हैं। नेक्स्ट एक और इम्पोर्टेंट थिंग्स है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ऐसी क्वेरी जा रही है कि मेरा TSS एक्सपायर होगा जून में, मई में, अप्रैल में, तो क्या मुझे करना चाहिए? अफकोर्स करना चाहिए। आने वाले 6 महीने, हम आज जनवरी में हैं, फरवरी में हैं, हम अपकमिंग 6 मंथ तक का TSS एडवांस में कर सकते हैं, और जो एक्सपायरी डेट काउंट होगी हमारे जो करेंट एक्सपायरी डेट है, फॉर एग्जाम्पल आपकी एक्सपायरी डेट 31st of May है, तो आपकी नेक्स्ट एक्सपायरी डेट होगी 30 June 2025। सो जब आप मई मंथ में इसी का पेमेंट करेंगे, अगर आपका सिंगल यूजर TSS है, तो 3600 मई में आपको करना पड़ेगा 4500, आज करना है 3600, GST इज एडिशनल। अगर आप मल्टी यूजर गोल्ड TSS की बात करें, आज आपको करना है 10800, आप मई मंथ में जब आपका एक्सपायरी होगा उस समय आप करेंगे 13500। सो एक बड़ा एडवांटेज है, यू कैन गेट द डिसएडवांटेज, टेक द एडवांटेज, यू कैन कम्युनिकेट विद आवर टीम, दे विल हेल्प यू आउट टू क्लोज दिस डील एज सून एज पॉसिबल, क्योंकि अब हमारे पास बहुत क्रिशियल टाइम है, 4 से 5 दिन बचे हैं, हमारे सभी कस्टमर्स को एडवांटेज देने हैं, तो हम चाहेंगे कि आप जल्दी से जल्दी इस डिसीजन को लें और यू विल गेट द एडवांटेज एंड यू कैन एंजॉय योर सर्विसेज। सो दैट्स इट फ्रॉम माय साइड टुडे, थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे, इट्स ओवर टू यू। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम, थैंक यू ऑल ऑफ यू फॉर बीइंग अ पार्ट ऑफ टुडे सेशन, सो लुकिंग फॉरवर्ड टू रिकनेक्टिंग विद यू इन अवर नेक्स्ट वेबिनार, सो अंटिल देन टेक केयर, सी यू सून, थैंक यू।